आज सकाळे जे जार काम करते अचानक गोटे प्रचंड शब्द हला प्रचंड शब्द रे थरिला तीनिटी जिला भद्रक जाजपुर केन्दुझर और आनंदपुर अंचल रे ए प्रचंड शब्द अचानक शुणा मिलता बड़ भयंकर थिला ए शब्द बड़ बोमा भली प्रचंड विस्फोरण शब्द रे समग्र अंचल थरी उठिला। आज दिन बेले घटना घटी भय घर भर लोक मैंने बाहर को चली आसते किछि रास्तार जाउथवा समय भली शब्द शुणी किछि समय रास्तार अटक भी जाइथिले किंतु क्यों कारण पाई शब्द हला वर्तमान पर्यंत मध्य स्पष्ट होई पार नाही। जो तीन जिला रही केन्दुझर जाजपुर और भद्रक आनंदपुर अंचल केन्दुझर आपात जाजपुर एवं भद्रक ये समग्र अंचल रे गोटे प्रचंड शब्द शुणा मिलता। आश्चर्यर कथा होते कौन शब्द सृष्टि हुए कौन भी कारण सी गोटे सीमित अंचल भितर रही जाए किंतु तीनिटी जिला पर्यंत केमती व्यापिला कौन से भीषण शब्द थिला ताहा वर्तमान पर्यंत जना पार नहीं। भद्रक प्रतिनिधि पार्थसारथी नायक आम सहित जोड़ी होती। पार्थसारथी किसी जना पड़लानी जे शब्द कहार थिला कहीं एते बड़ शब्द हला एवं केमती एते बाट पर्यंत व्यापिला। देखो अद्यावधि कौन तार स्पष्ट चित्र आसी ना कि आम दिन तमाम ए विभिन्न अधिकारी पचारूँ सठिक खबर किसी ना कहीं जो 10टा 45 ରୁ 10ଟା 95 दुई थर एभली विकटाल शब्द होता किंतु जहाँफल केवल भद्रक जिला न पाख जिला जाजपुर जिला केन्दुझर जिला और बालेश्वर जिला किसी आंशिक अंश यार प्रभाव पड़ता किंतु प्रभाव पड़ता कि ए नहीं जिला प्रशासन को पचार बुझलु से बारे कौन सठिक खबर ना कि समस्ते कौट ना कौट भयभीत होते कहीं जो मैंने ऊपर मरा होती तौक पलि आसते जो मैंने दुकान काश दुकान दुकान माल को आसते तो निश्चित भाव में कौट ना कौट लोक भय होता किंतु आम जहाँ सूचना नहीं 2017 मसीह जो सुखोई M30 परीक्षण करता से गोटे विस्फोरण शब्द होता निश्चय से अनुमान किंतु जिला प्रशासन आम सठिक खबर देलु बार गोटे सठिक खबर था किंतु जिला तमाम ए नहीं आज चर्चा था कहीं केवल भद्रक सहर नुह भद्रक ब्लॉक रे वासुदेवपुर ब्लॉक रे पीड़ी ब्लॉक रे भंडारी ब्लॉक रे महत्व ब्लॉक में यार शब्द सुनवाक मिलता वर्तमान पर्यंत स्पष्ट हो पारे जे कहीं भीषण शब्द था। बहुत धन्यवाद पार्थसारथी अपडेट पाई।